चैनल बिलीव इन योर सेल्फ, दिस इज दे दो हियर। सो रिसेंटली मैंने चैलेंज किया था जो कि था काउंटिंग द बर्प चैलेंज। मैं सोचा था उसमें हिकअप भी मिक्स कर दूँ, क्योंकि सोचा कि शायद हिकअप्स आ जाए, क्योंकि मैंने उसमें स्पाइसी फूड भी यूज़ किया था, येट मैंने उसमें स्प्राइट भी यूज़ किया, तो मुझे लगा कि हिकअप प्लस बर्प मेरा दोनों चैलेंज इसी में हो जाएगा। बट ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि मुझे बर्प्स आ रहे थे बट हिकअप्स मुझे एक भी नहीं आए। तो फिर मैं सोचा क्यों ना एक नेक्स्ट वीडियो बनाया जाए। वैसे मुझे उस वीडियो पे काफ़ी रिक्वेस्ट भी आई थी कि प्लीज़ मेक अ हिकअप चैलेंज वीडियो। सो सोचा कि ना ट्राई करते हैं, और इस बार मैं ट्राई करने वाली हूँ विथ चिली। यस, मैं यहाँ पे चिलीज़ खाने वाली हूँ फॉर हिकअप्स। देखते हैं हिकअप्स मुझे आते हैं या नहीं, क्योंकि हिकअप्स मुझे नहीं आए थे लास्ट टाइम। तो अब चिली से ट्राई करते हैं, क्योंकि चिली पाउडर मैंने यूज़ किया था, बट अब मैं यूज़ करूँगी रॉ चिली। देखते हैं कहाँ तक पहुँचती हूँ। ओके, सो लेट्स रोल द वीडियो। और हाँ, प्लीज़ वीडियो को स्किप मत किया करो यार। और हाँ, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, और उसके बगल में छोटी सी जो घंटी है उसको भी हिट कर देना, जिससे जो वीडियो मैं पोस्ट करूँगी इन फ्यूचर उससे आप नोटिफाई हो पाएंगे। ओके, सो लेट्स रोल द वीडियो। ओके, तो ये रही चिलीज, इतनी ही ली है, और ये भी बहुत ज़्यादा स्पाइसी, क्योंकि छोटी चिली जो होती है जो कहते हैं कि बहुत स्पाइसी होती है। चलिए देखते हैं कि कब आते हैं या नहीं आते। तो चिली खाना स्टार्ट करते हैं। तो हियर्स कमिंग फर्स्ट चिली। मैंने छोटी छोटी चिलीज ही ली है, देखती हूँ कहाँ तक पहुँचते हैं, कब आते हैं या नहीं। यार मैं तो स्पाइसी खाती तो, पर मैं से चिली कभी खाया नहीं है। ओके, take a deep breath and let's start the video. कितनी स्पाइसी है। बस 2 बाइट मैंने ली है इसकी। मैं पूरी वीडियो में पानी का भी यूज नहीं करने वाली हूँ, 2 ही बाइट ली है। राजा हिकअप्स आ जाओ। हिम्मत हमारी खाने की। कहने के लिए छोटी सी चीज है, पर दिमाग गिर गया मेरा। इतनी सी बची है। मेरी आंखों में से पानी आने लग गया।
ओके, मैंने एक चिली ऑलमोस्ट ख़त्म कर लिया। सेकेंड चिली हिम्मत तो नहीं हो रही यार बिल्कुल भी, कब्स क्यों नहीं आ रहे यार। सेकेंड चिली स्टार्ट कर रही हूँ, बस मन कर रहा है पानी पी लूँ, और मैं पूरे वीडियो के एंड तक पानी बिल्कुल भी नहीं पीने वाली। ओके, सेकेंड वन। लाइफ में रॉ चिली मैंने कभी नहीं खाई यार, कभी रॉ चिली नहीं खाई मैंने, फर्स्ट टाइम खा रही हूँ, वो भी जस्ट इस चैलेंज के लिए भी रिक्वेस्ट था, इसलिए तो मैं बिल्कुल कभी नहीं खाती यार। तो उसके लिए यार है ये भी ऑलमोस्ट खत्म होने में यार, ये कब आ क्यों नहीं रहे। सेकेंड चिली भी खत्म होने को है। दो चिली खा चुकी हूँ मैं, थर्ड वन स्टार्ट कर रही हूँ, हिम्मत बिल्कुल भी नहीं हो रही है मेरी। सोच रही हूँ कोई कम स्पाइसी वाला मिल जाए तो खा लूँ, पर नहीं यार सारे बहुत स्पाइसी हैं। थर्ड वन, गॉड ये कब्ज क्यों नहीं आ रहे यार। चिलीज ऐसे चबा रही हूँ, कुरकुरे खा रही हूँ, चिलीज चबा रही हूँ मैं। ये लास्ट वन है, अगर मुझे हिकअप्स नहीं आया ना तो मैं कंटिन्यू करने वाली। आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है मेरे से। यार ये जिलेबी खत्म होने में कब से आ जाए यार, इतनी मेहनत कर रही हूँ मैं इस वीडियो के लिए। लाइफ में कभी चिली नहीं खाई थी, मैं चिलीज खा रही हूँ जस्ट फॉर योर रिक्वेस्ट, आपकी रिक्वेस्ट इसलिए मैं पूरी कर रही हूँ। प्लीज़ यार वीडियो को बहुत लाइक्स, जितनी हो सके तो लाइक्स देना, और कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि वीडियो कैसा था। ऐसा ऐसे कान पड़ गए। मुझे हिकअप्स नहीं आ रहे यार, कोई नहीं, तीन बड़ा काम बिगड़ा तो जस्ट लास्ट चिली, उसके बाद
नहीं खाऊंगी, कोई कम स्पाइसी वाली मिल जाए यार, सारी तो ऐसी ही लग रही है। ओके तो लास्ट वन, क्योंकि 3 तिगाड़ा काम बिगाड़ा, इसलिए 4th वन। कौन कहता है चिली खाने से हिकअप्स आते, मुझे तो नहीं आ रहे। कोई नहीं, उसके बाद मैं नहीं खाने वाली हूँ। आउट ऑफ लिमिट। आई डोंट थिंक सो मैं ये पूरा खा पाऊंगी, हो ही नहीं रहा यार। मुझे ना फील हो रहा है कि मुझे हिकअप्स अब आएंगे, अब आएंगे, तब आएंगे, आ ही नहीं रहे। ऐसे ऐसे मेरे दोनों कान फट गए। कौन कहता है चिल्ली खाने पे हिकअप्स आते हैं? मैं नहीं मानती, मुझे नहीं आ रहा है। मैं नहीं खा रही, आई एम जस्ट स्टॉपिंग हियर ओनली। मैंने चैलेंज पे स्टॉप कर दिया, मुझसे नहीं हो रहा। सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो। मैंने पूरा ट्राई किया यार, मुझसे नहीं हुआ। और वो 3 चिली, 3.5 चिली खाई मैंने, हिकअप्स मुझे नहीं आया। तो इस वीडियो अगर वीडियो अच्छी लगी हो ना, क्योंकि मैंने पूरा ट्राई किया यार, वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो, मैं इन फ्यूचर आपके चैनल्स पूरे कर पाऊँ, और जो वीडियो पोस्ट करूँ उससे आप इन फ्यूचर जो वीडियो मैं पोस्ट करूँ उससे आप नोटिफाई हो पाए। सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो, थैंक्स फॉर वॉचिंग। ऑल्सो फॉलो मी ऑन माय इंस्टाग्राम आईडी इज yourself 153। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय। मैं जा रही हूँ पानी पीना, मुझसे नहीं होने वाला।